अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद एजाज़ फ्रॉम जोजी एवरी से। तो आज का हमारा टॉपिक है रिंग नेक्स के ऊपर। फॉलो करने और सब्सक्राइब करने का कितना लेंगे। तो मेरे रिंग नेक पेयर ने माशाल्लाह से ब्रीड कर दी है और उन्होंने 4 एग्स ले कर दिए हैं और आजकल मेल और फीमेल दोनों ही एग्स को इनक्यूबेट कर रहे हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी भी दोनों बॉक्स के अंदर हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि चारों के चारों एग्स में से बच्चे निकलें और चारों एग्स फर्टाइल हों। तो इनकी वीडियोज़ में आपके साथ टाइम बाय टाइम शेयर करता रहूँगा और इनकी प्रोग्रेस के बारे में बताऊंगा।